قول بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو المعين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين مولانا مولى الكونين جد الحسن والحسين علي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أظهر الله عنهم الرس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يؤمن هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے میں نجم صاحب نے کل مجھ سے کہا تھا کچھ تو میں ان کو حدیث لے آیا ہوں اور وہ سنانا چاہ رہا تھا مجھے صحیح نہیں معلوم کہ مدعا آپ کا کیا لیکن جو سمجھا ہوں وہ میں بیان کر رہا ہوں ایک مسئلہ یہ ہے کہ نہج البلاغہ میں لفظ امام آیا کہ نہیں آیا ہاں ایک وہ مسئلہ ہے تو ظاہر ہے کہ نہج البلاغہ میں فی الحال میرے پاس اس کی نہیں تھی کہ میں تلاش کر کے فوراً لا دیتا لیکن جو میرے حافظے میں ہے کہ ایک دو مقام پر امیر المومنین صلی اللہ علیہ وسلم نے امام کہا منتہا یہ کہ کس انداز میں کہا یہ یاد نہیں ہے تو انشاءاللہ آئندہ کبھی میں اسے پیش کروں لیکن امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نقل کیا ہے کہ رسول اللہ نے مجھے امام فرمایا ہے اور لفظ امام آئی ہے حدیثوں میں اور وہ حدیثیں جو شیعوں کے پاس اس سے مطلب نہیں اہل سنت والجماعت کی کتابوں میں دو تین حدیثیں میں یہاں پر فی الحال لے آیا ہوں کیونکہ یہاں پہ موجود ہے اس کتاب کے اندر یہ حدیث جو ہے وہ جس میں لفظ امام ہے ایک بہت بڑے عالم تھے اہل سنت والجماعت کے سن 600 یا اور اس سے پہلے یعنی 500 اور 600 کے بیچ کے سن 500-600 ہجری کے زمانے کے اور ان کا نام تھا حافظ مغازلی ان کی کتاب ہے مناقب علی ابن ابی طالب علیہ السلام پھر اس کے بعد یہ جو ترکی امپرر تھے عثمانی مملکت والے ان کے زمانے میں ایک مفتی ہوتے تھے ان کا نام تھا سلیمان قندوزی ان کی ایک کتاب ہے ینابیع المودت انہوں نے اس کتاب سے اس میں بھی نقل کیا ہے علاوہ اس کے ہمارے عالم دین بہت عظیم شخصیت شہید ثالث سید نور اللہ ششتری علی اللہ مقامو جو ہندوستان آگرے میں دفن ہیں اور شہید ہیں ان کی کتاب ہے حقائق الحق جو کہ سنیوں نے کچھ کتابیں لکھی تھیں جواب دیا تھا اس کا جواب لکھا انہوں نے ایک دن تفصیل میں نے بیان کی تھی اور اسی پر ان کو شہادت نصیب ہوئی اسی کتاب کی بنیاد پر جہانگیر کا زمانہ تھا نور جہاں لے آئی تھی ان کو لیکن جہانگیر نے اہل سنت والجماعت کے اس وقت 40 علماء نے فتوی دیے ان کو اس کتاب کی وجہ سے تو بہرحال اس میں یہ حدیث لکھی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ روایت جو ہے وہ مناقب میں حافظ نے اپنے سند سے ابی طفیل سے اور انہوں نے عامر ابن واصلہ سے اور عامر ابن واصلہ پیغمبر کے آخری صحابی ہیں کہ جن کا یعنی آخری اسمانوں میں کہ سب سے آخر میں انتقال ہوا ہے تمام صحابی دنیا سے چلے گئے اس کے بعد ان کا انتقال ہوا بالاتفاق یعنی اہل سنت اور اہل تشیع سب لوگوں نے اتفاق کر رکھا اس بات کے اوپر انہوں نے حضرت علی علیہ السلام سے نقل کیا ہے عن علی علیہ الصلوۃ والسلام ہم کہہ رہے ہیں رضی اللہ عنہ انہوں نے کہا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا علی انت وسیعی حربوں کا حربی و سلموں کا سلمی
अयाजी आप हमारे वसी हैं, आपसे जंग हमसे जंग है, और आपसे सुलह सलामती हमसे सुलह सलामती। व अंतल इमाम अबुल अइम्मत एहदा अशर, और आप इमाम हैं और 11 इमामों के बाप हैं। अल्लदीन हुम अल मुतहरून अल मासूमून, वो 11 इमाम जो खुद पाकीजा हैं, मुतहर हैं और मासूम हैं। वमिनहुमुल महदी, उन्हीं में से एक इमाम आखिर जमान अलैहिस्सलाम अल्लज़ी यमलअल अर्द क़िस्तन व अदला, जिनके जरिए से जमीन अदालत से भर जाए। फवाइलुन लिमुबग़िज़ीहिम, बस अफसोस और जहन्नम है उन लोगों के लिए जो इनके बोग्ज रखने वाले हैं, इनसे दुश्मन हैं इनके। या अली लो अन्न रजुलन अहब्बक व औलादक फिल्लाह लहशरहु अल्लाह मअक व मअ औलादक, ऐ अली अगर कोई भी शख्स आपसे और आपकी इन औलादों से कि जिनके आप बाप हैं यानी मासूमीन इमाम, इनसे मोहब्बत करेगा अल्लाह की खातिर, तो अल्लाह ताला उसको महशूर करेगा रोज़े हिसाब, हिसाब किताब उसका करेगा, माँ आपके साथ और आपकी औलाद के साथ। और फिर ये हिसाब किताब करके कहाँ ले जाएगा, तो फरमाया वह अंत में जहाँ आप हैं वहीं आपके साथ करेगा ना, जब साथ करेगा तो जहाँ हजरत अली होंगे वहीं ये लोग जाएंगे जो साथ में मोहब्बत रखने वाले हैं। हजरत अली कहाँ जाएंगे, तो फरमा रहे हैं वह अंतुम मईफ दर्जात अला, और आप सारे आइम्मा हमारे साथ बुलंदतरीन जगह पर होंगे, बुलंदतरीन दर्जे पर। उसके बाद का फिक्रा कौन था, कसीम उल जन्नत व नार, आप जो हैं जहन्नम और जन्नत के तकसीम करने वाले हैं। तदखुलो मुहिब्बी कल जन्नत, आप ही जो हैं अपने मुहिब्बों को जन्नत में दाखिल करेंगे। व मुबग़िज़ी का अन्नार, और दुश्मनों को और बोग रखने वालों को जहन्नम में। इसी तरह की और बहुत सी रवायात हैं, ये एक है जिसमें नस है और एक और है जो इससे भी आलातर। ये हदीस जो है वो एक शख्स गुजरे हैं अहले सुन्नत वल जमात के बहुत बड़े हाफिज, यानी सन 600 और 700 हिजरी के बीच के हैं कि 700 हिजरी कहलाता है। इनका नाम था अबू नईम, हाफिज अबू नईम। इनकी किताब है हिल्लियतुल औलिया, यानी तमाम औलिया जहान का तस्करा किया उन्होंने। उसमें ये हदीस लिखते हैं अपने सनद से अबी बरज़ असलमी से कि उन्होंने कहा कि हमने और हमारे सारे असहाब ने रसूलल्लाह से ये कहते सुना कि इन्नल्लाह ताला अहदा इलैया फी अलीन अहदान, अल्लाह ताला ने हमसे अली के बारे में अलैहिस्सलाम एक अहद पैमान लिया। पैगंबर ने फरमाया कि हज़रत अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ने हमसे एक अहद पैमान लिया, अहद लिया, पैमान लिया, अहद लिया। और वो अहद पैमान ये था कि लोगों में जाके बयान करो राय अली कौन से अली की, इन अली जन रायतल हुदा, रायतुल हुदा, अली अलैहिस्सलाम जो हैं वह हिदायत के परचम, रायतुल हुदा। ये लफ्ज है जो शाहिद है वह इमाम औलियाई, और हमारे सारे वलियों के इमाम। लफ्ज इमाम नस है और ये तनहा खालिस शियों के लिए नहीं है बल्कि औलियाए जहान। अब ये लफ्ज बहुत वसी है, इसकी तशरीह आयतुल्लाह अज़मा हज़रत आए वहीद मुद्दज़िल्लु आली ने फरमाई, उनकी किताब खुद जो तौज़ीहुल मसाइल लिखी उससे पहले उन्होंने एक जिल्द मुकद्दमे में एतकाद के लिए लिखे, उसी में तशरीह की है कि औलिया के मानी क्या हैं।
अला इन्ना औलिया अल्लाहुम ला खौफुन अला औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, यानी औलियाई खुदा ने कहा मेरे औलिया। अब ये इधर उधर बन जाने वाले औलिया की बात नहीं हो रही, यानी वाकई जो खुदा की जानिब से औलिया खुदा हैं कि जिसके अंदर अम्बिया अलैहिस्सलाम उन सब का इमाम करार दिया, इमाम औलिया। खाली सुनी का नहीं, व नूर मन अपानी, और अली अलैहिस्सलाम नूर हैं उन लोगों के जिन्होंने हमारी इताअत की है और करते रहेंगे। वहुवल कलिमतुल्लती, और ये वो कलिमा है अल्लाह के अलजमतुहा लिलमुत्तकीन, कि मुत्तकियों के लिए हमने फर्द कर दिया है इनकी याद। कुरान में भी ये आयत मौजूद है सूरह फतह में, और उसी आयत की तरफ इशारा है इस रवायत से। इसी तरीके की और भी तीन चार हदीसें हैं, खुलासा यह कि जिसमें नस है और अहले सुन्नत वल जमात से ये हदीसें हैं कि जिसमें ये नस है और लफ्ज आई है, लफ्ज जब वही हो तो उसे नस बोलते हैं, नस है और कोई माना नहीं है इमाम होने के कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम इमाम है, अलावा इसके कि वली हैं, अलावा इसके कि वसी हैं, अलावा इसके कि खलीफा हैं। ये मुख्तलिफ अल्फाज जो हैं अहादीस में मुतवातिर आई हैं। मैं समझता हूँ कि जो एतराज़ उन लोगों का ये है कि नहजुल बलागा में हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने कहा है कि नहीं कहा है, तो वो है नहजुल बलागा में भी है, अलावा इसके शरह नहजुल बलागा इब्ने अबिल हदीद ने खुद एक खुतबा मुस्तकिल नकल किया है कि जिसके अंदर मौलाए कायनात ने फरमाया है बाकायदा कि हमारे अलावा और कौन है, अगर कोई है तो बताओ मेरे अलावा कौन है वो। इसके अलावा भी मौलाए कायनात ने फरमाया है एक जुमला और भी कि कभी आए आपके सामने तो वहशत न कीजिएगा, और उसका माना मुमकिन है कि मुखालिफीन आपके मुखालिफीन जो हैं वो माना पहनाएं, तो पहले समझ लीजिए कि मौलाना फरमाया कि अना खलीफतुर राबे, मैं चौथा खलीफा हूँ, तो मुमकिन है कोई ये कहे कि खलीफा अव्वल और खलीफा सानी और खलीफा सालिस, जो कि आम मुसलमान जिनको खलीफा मान रहे हैं उनके मुकाबले में मौलाए कायनात कर रहे हैं कि ये तीन तो है ही हैं चौथा मैं हूँ, ऐसा नहीं है। मौलाना ने नस फरमाई कि ना खलीफतुर राबे, और उसी खुतबे ने यह भी बयान फरमाया कि मुराद क्या है खलीफतुर राबे से, अल खलीफतुल अव्वल इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, पहला खलीफा आदम है कुरान में, दूसरा खलीफा हजरत दाऊद है या दाऊद इन्न जअलना का खलीफतन फिल अर्द, और तीसरा खलीफा अल्लाह ने फरमाया जी, अल्लाह ने फरमाया कि हमने खलीफा बनाए हैं जो जमीन पर इनके ज़ईफ हो जाने के बाद, ज़ात फरमाया अना खलीफतुर राबे, हम चौथे हैं जिसे अल्लाह ने खलीफा करार दिया है। एक सलात पढ़े मोहम्मद वाले दुरूद सलाम के बाद हमने इमामत अमीर अल-मोमिनीन सलाम से सिलसिले को शुरू किया है, तो चूंकि सबसे पहले सवाल जो हमें मिला है वो जनाब हिमायत हुसैन साहब, हिमायत ही सही पढ़ रहा हूँ, हिमायत हुसैन साहब नकवी साहब का है, उनका सवाल है कि नवरोज का जश्न पेशावर के शिया बहुत ज़ोर शोर से मनाते हैं, इसकी तफसीर बताएं, हज़रत अली के साथ रिश्ता क्या है इसका, यही सवाल है। बात असल ये है कि नौरोज अगर आपने मुलाहजा किया होगा तो ये ईरानियों के महीने हैं, और उनका जो है साल अव्वल की यानी पहली तारीख अव्वल साल न्यू ईयर जो है वो नौरोज कहलाते हैं, इसलिए नौरोज कहते हैं नया दिन, और इनके 12 महीने हैं। पहला महीना जो है वो फरवरदीन है, उसकी पहली तारीख को नवरोज होता है, और दूसरा उर्दी बहिश्त है, और तीसरा जो है वो खुरदाद, और चौथा जो है वो तीर, और पांचवा जो है मुर्दाद, और छठा जो है वो शहरीवा, और सातवां जो है वो मेहर, और आठवां जो है वो आबान, नवा जो है वो आज़ार,
दसवां जो है दय, ग्यारहवां जो है वो बहमन, कि 22 बहमन को ईरान में इनकलाब आया और हुकूमत इस्लामी कायम हुई। और फिर उसके बाद 12वां महीना इनका इस्फंद है। हर महीने इनके शुरू के जो हैं पहले से लेकर 6 तक वो 30-30 तारीख के हैं, 30-30 दिन के हैं, और आखिर के 5 महीने जो हैं वो 31-31 तारीख के हैं, और ये 12वां महीना हर साल 29 तारीख का होता है। सिर्फ यही एक महीना जो 29 दिन होते हैं, सिर्फ उसमें 29 ही तारीख हैं। और तहवील आफ्ताब, बात असल ये है कि सूरज जो है, जैसा कि आप जानते हैं कुरान ने इसे तशरीह की, जैसा कि पहले ख्याल नहीं था ऐसा साइंसदानों का, लेकिन बाद में अब साइंसदान भी इसी ख्याल पर आ गए और तहकीक करके, वरना गैलीलियो ने कहा था तो लोगों ने उसको जहर दे दिया और मार डाला, लेकिन ये कुरान ने इसकी तस्दीक की। कुरान ने कहा कि वशम्स तजरी लमुस्तकर्रन लहा, सूरह यासीन में है कि सूरज अपनी धुरी पर नाचता है, अपनी धुरी पर ही घूम रहा है, तजरी घूम रहा है, लमुस्तकर्रन लहा धुरी पर, जहां मुस्तकर है उसका वहीं पे, ज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़ुल अलीम, ये भी उसका अपनी जगह पर घूमना, कहीं और ना जाना, ऐसे ऐसे चल कर आना। आसमान में सितारे जो हैं सारे, हमको लगता है कि आसमान आसमान में नहीं है, आसमान से नीचे हैं, लेकिन ये कि वो हरकत करते हैं, जगह बदलते रहते हैं, और सूरज जो है अपनी जगह पर हरकत कर रहा है, ये कुरान कह रहा है। सूरज जो हरकत करता है उसकी हरकत जो है वो 12 बुर्ज हैं, यानी 12 ऐसे सितारे हैं कि जिनमें एक महीना पूरा जो है गुजरता है और उसके बाद फिर दूसरे सितारे के दायरे में दाखिल हो जाता है, तो उसी से कहते हैं कि एक बुर्ज खत्म हो गया दूसरे बुर्ज में जा रहा है, बुर्ज सितारों को कहते हैं, तो इसलिए 12 ही बुर्ज हैं कुल और 12 ही इमाम हैं अल्हम्दुलिल्लाह आपके पास। वो सितारे अर्श हैं, ये सितारे कायनात हैं, लिहाजा ये सितारे जो हैं इनमें हर एक बुर्ज में वो जाता रहता है, जब 12वें को पूरा करता है जिस दिन और वो फिर पहले वाले में दाखिल होता है तो उसको कहते हैं तहवील आफ्ताब, यानी आफ्ताब अब जो है वो हालत बदल रहा है, हालत से तहवील है, हौल यानी पूरा साल वो नाच करके आया है, एक हौल एक ग्राउंड को कहते हैं, तो यहां तक आया है, अब जो है वो तहवील कर रहा है, यानी इस हालत से निकल के दूसरे हालत में जा रहा है, एक हौल से निकल के दूसरे हौल में जा रहा है, तो तहवील आफ्ताब। तहवील आफ्ताब के वक्त दुआएं वारिद हुई हैं हमारे यहाँ भी, कि जो मासूमीन अलैहिस्सलाम से निस्बत दी जाती है उसकी तहकीक नहीं है कि वाकयान ये इमाम अलैहिस्सलाम से है या नहीं, कि इसलिए कि रवायत मुस्तनाद नहीं है, लेकिन निस्बत दी जाती है, और उसी मुनाज़र चूँकि दुआ है तो दुआ पढ़ना जो है वह बुरा नहीं है। तहवील आफ्ताब, ये याद रहे आपको कि हर चीज़ तबीयत में, वो सब मखलूक खुदा है और अल्लाह ने किसी चीज को अबस और बेमतलब और बेगरज और मकसद नहीं बनाया, तो बहुत मुमकिन है कि तहलील के वक्त हालत खास पेश आती हो, उसमें दुआ करते हैं अल्लाह से कि या अल्लाह बेहतर से बेहतर हमारा मुकद्दर करार दे, हमारे हालात को सही रख, हमारे हालात पर कोई इसकी तहलील से असरात गलत ना पड़ने पाए, इस तरह की दुआएं के अल्फाज हैं और वो पढ़े जाते हैं, और इस वजह से वो खुशी का दिन होता है। चूंकि ये बहुत कदीम अय्याम, बहुत पुराने जमाने के लोग जो थे वो मानते ज्यादातर सितारा परस्त इसके जो थे वो कायल थे, और फिर ये भी मजहब जो है वो कायल हो गया, ये मजहब जो है ईरान का, ये मजहब जो है वो मजूसी मजहब थे, इनके पैगंबर थे जंद, इनकी किताब थी अविस्ता, और वहाँ पर एक ही पैगंबर आए और अहले किताब में से शुमार किए जाते हैं यहूदियत से पहले थे, हज़ार साल यानी हज़ार साल कहते हैं कि हज़ार साल पहले यहूदियत से थे, बाद लोग 500 साल पहले बताते हैं, बहरहाल पहले थे, यहूदियत से पहले के, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद के हैं वो पैगंबर। दादा उस ज़माने से उनका ये कस्टम चला रहा है, और ये इधर खुद ईरान में ये बहस है चारों तरफ, इसलिए पार्लियामेंट में बहस होती है और हर तरफ बहस होती है, जो ईरान की ये ईद है तो नवरोज़ है, ईद है,
न्यू ईयर है इसलिए छुट्टी देते हैं, अच्छी खासी छुट्टी होती है, तो बड़े इख्तलाफात हैं कि अगर ये शरई हैसियत नहीं रखती इतनी छुट्टी क्यों दी जाती है और क्या है मसला ये सब। और कौम को भी है दायर खालिश यही थोड़ी ना वहाँ, और या मुसलमान ही थोड़ी ना, उसके अलावा यहूदी भी हैं, ईसाई भी हैं, मजूसी भी हैं, तो उन लोगों का भी ख्याल रखना है, सारे लोगों का ख्याल रखना है, लिहाजा छुट्टियाँ होती हैं, इख्तलाफात चल रहे हैं बहरहाल, और बहुत रसाले लिखे जा चुके हैं किसी इनका शरई नहीं है किसी इनका शरई है, दोनों अपने रद्द बहस कर रहे हैं। लेकिन जितना वाकई है उतना मैं बता रहा हूँ आपको कि मासूमीन से रवायत वारिद है, लेकिन ये रवायत जो मासूमीन से है मुस्तनद नहीं है गर्चे, मगर बहरहाल रवायत है और दुआ है, दुआ में कोई बुरी चीज़ नहीं, दुआ ही मांग रहे हैं अल्लाह से, वो चाहे तहवील का वक्त हो चाहे गैर, चाहे इसी वक्त अभी दुआ मांग रहे थे, किसी वक्त दुआ के लिए। अब अय्याम और वक्त जो होते हैं उसकी खसूसियत से दुआ मुस्तजाब होने का एक जरिया हो जाता, लेकिन दुआ के लिए पाबंदी तो नहीं है कि नहीं आप किसी बस खास ही वक्त पर दुआ करेंगे और नहीं कर सकते, किसी वक्त भी आप दुआ कर सकते हैं, जिस वक्त आपके दिल पर मुश्किल आई है और दिल पर अल्लाह की तवज्जो हुई फौरन आप दुआ करें अल्लाह की जान। बहरहाल देखिए, लेकिन नौरोज के दिन हकीकत इसकी ये है, रिश्ता क्या है अमीरुल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, इसका इस सिलसिले में तहकीक नहीं है, लेकिन ये शोहरत है, शोहरत आम्मा ये है दो बातों की, एक ये है शोहरत आम्मा कि जिसमें ज्यादा लोगों ने करीन कयास लिखने वाले मुहक्किम ने किया है कि जिस दिन गदीर था रोज गदीर 18 ज़िलहिज, उसी दिन जो है ये अव्वल फरवरदीन था रोज तहवील नौरोज का दिन था, तो गदीर में मौला अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों पर उठाकर मन कुंत मौला फहाज़ा अली मौला, तो आपकी मौलायत और इमामत का ऐलान हुआ और वही दिन रोज नौरोज था, तो उसकी मुनासिबत से एक मुनासिबत पैदा हो गई गदीर से नौरोज की। और आपको मालूम है कि गदीर 18 ज़िलहिज को वाक़े हुआ था, गदीर वाक़े गदीर, गदीर कोई चीज़ नहीं, गदीर एक तालाब का नाम है और वह तालाब जो है वहाँ पास खास था, इस वजह से वो मकाम का नाम गदीर है, खोम है असल, तो गदीर खोम, गदीर तालाब को कहते हैं और हम लोग वाक़े गदीर कहते हैं, इसलिए कि वाक़ा उस दिन हुआ कि मौला को अमीरुल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगंबर ने मौलाए कुल करार दिया और ऐलान मौलायत की, करार देने का मतलब ये नहीं है कि पहले नहीं थे और आज बना दिया, इत्तेफाक ये है कि उस दिन तस्दीक करा दी, वादा जो किया था पूरा करके चले गए, वइल्ला अव्वल दिन मौला बना दिया था, जिस दिन ऐलान किया था कि मैं अल्लाह का नबी हूँ और मैं पैगाम लेके आया हूँ, मुझ पर कुरान नाजिल होता है और जो मुझे अल्लाह का नबी मानेगा और मेरी तस्दीक करेगा वो मेरा वजीर होगा, वसी होगा, खलीफा होगा और वली होगा, इमाम वक्त होगा, उसी दिन कह दिया। उसी दिन कह दिया था, लेकिन 13 साल मक्के में अमीर मोमिनीन ने तस्दीक की, कोई और तस्दीक नहीं करने वाला था, 13 साल मक्के में और 10 साल 9 साल जो कुछ भी 10 साल पूरे मदीने में, और जब 11वां साल लगा तो फिर भी इंतजाम खुदाबंदी कि फिर मक्के में, मक्के ही में जाके गदीर के पास वादा वहीं किया था, पूरा वहीं किया, अरफा में अल्लाह ने हुक्म दिया, वहाँ मौका नहीं था, फिर गदीर में हुक्म दिया कि अब यहाँ पे ऐलान करो, तो गदीर में आपने मौलायत का ऐलान किया, वो दिन जो है नौरोज का दिन था, तो एक रिश्ता और मुनासिबत ये भी है। दूसरा ये भी बहुत से लोगों ने लिखा है कि जब अमीरुल मोमिनीन के दौर खिलाफत में चौथे दौर में लोगों ने बैत की आकर के अमीरुल मोमिनीन की, तो वो भी रोज नौ रोज था, बहुत से लोग ये भी लिखते हैं और बहुत से ये सुन्नी हजरात लिखते हैं, यानी सुन्नी से मुराद भी वो मुतशद्दिद किस्म के लोग, और कहते हैं इसीलिए ईरानी मनाते हैं और फलाने करते हैं कि वो चूंकि उस्मान की खुशी में, उस्मान का, ऐसा कुछ भी नहीं, तहकीक ये जरूर है कि ये इत्तेफाक है कि जिस दिन मौला की बैयत उमूमी हुई और तमाम मुसलमानों ने आके बैयत की और खलीफा चहार रोम तस्लीम किया, वो भी इत्तेफाक से दिन 18 ज़िलहिज था, ये हकीकत, और इस पर अल्लामा आमीनी ने और दीगर उलमा ने भी लिखा, तो अव्वल दिन गदीर 18 ज़िलहिज और उसी दिन नौरोज था, ये रिश्ता है
जिसकी वजह से खुशी मनाते हैं हिंदुस्तान में भी पाकिस्तान में भी, और अब ये कि वो अपने अपने हिसाब से खुशियां मनाते हैं, किस तरह मनाते हैं, क्या करते हैं, लेकिन चूंकि तहवील का वक्त है तो तहवील के वक्त दुआ वारिद हुई है, नजर भी लोग करते हैं, और नजर इसलिए करते हैं कि बहरहाल अपने मुकद्दरात के लिए और वहां भेजते हैं, और चूंकि तहवील के वक्त, तहवील यानी आखिरी वक्त होता है कि जब एक बुर्ज से निकल के दूसरे बुर्ज में जाता है, ऐसे ही समझिए जैसे सूरज डूबने लगता है तो उसके रंग में तगैयर होता है नहीं होता, उसी तरीके से तहवील के वक्त भी रंग बदलता रहता है सूरज का, क्योंकि रंग बदलता है इसीलिए आपने सुना होगा कि इस दफा जो है वो ये रंग है हरा है सब्ज है, और इस दफा जो है वो नारंगी है और फलाना है, ये रंग जो है वो उसका रक्त वहां से है, और जो ये कि फला सवार है और फला उतर गया, फला शेर है, और ये है ये जो है वो खुद बुर्ज की हालत है, वो बुर्ज जो है वो बुर्ज जिस बुर्ज में जा रहा है उसकी वो हालत है, वो हालत बताते हैं, बारह बुर्ज की हालत अलग अलग है। और आप पढ़ते हैं अभी नाम लीजिए, और कोई कहता है आपका कौन सा स्टार है, वो कहता है आपका कौन सा स्टार है, ये वही बारह बुर्ज हैं जिनके नाम अलग अलग हैं सारे बुर्जों के। ये मैं समझता हूँ कि काफी हद तक तशरीह हो गई है, उसकी ज्यादा जरूरत है। एक सलावत मोहम्मद वाले दूसरा ख्वातीन की तरफ से ये सवाल आया है कि ख्वातीन पर हिजाब किस उम्र तक वाजिब रहता है, कोई खास उम्र है जिसके बाद उन पर हिजाब करना जरूरी नहीं है। जाहिर के औरतों के हिजाब करने का वक्त तो शुरू है, वो बताया जाए कि बुलूग के बाद वाजिब है, और बुलूग से पहले जो है वो मुस्तहब है, बहत तमीज अगर लड़की पहुंच जाए तो उसको चाहिए कि आदत डलवाएं हिजाब की। बहत तमीज आम तौर से 6 साल माना गया है, जब 6 साल की उम्र पूरी हो जाए तो फिर बच्चे की बच्ची की आदत डलवाना चाहिए कि वो हिजाब करना सीखे, शुरू करे, लेकिन जब 9 साल कामिल हो जाए तो उसके ऊपर वाजिब है कि हिजाब करे। साकित होना हिजाब के लिए इख्तलाफी है, जरूरी नहीं है कि साकित हो, इस पर सबका इत्तेफाक है कि वाजिब 9 साल पर है, लेकिन साकित होने में इख्तलाफ है कि साकित है या साकित नहीं है। अलबत्ता एक मसला आ जाता है महरमियत और नामहरमियत का, इस वजह से इख्तलाफ, पर्दे पर ज्यादा बहस नहीं है, पर्दा पोशीदा करना अपने आप को अच्छी बात है और उसे करते रहना चाहिए। इख्तलाफ महरम और नामहरम होने का है कि आया औरत एक खास वक्त पर जाकर के या ऐसा हो जाती है, मायूस हो जाती है अपने उस अय्याम से, तो आया फिर वो महरम हो जाती है या नामहरम रहती है, यानी महरम हो जाती है क्या मतलब, महरम की भी कई किस्में हैं, वो बात इख्तलाफ किया उलमा ने कि महरम क्या मतलब, यानी अक्द करना उससे हराम हो जाता है, महरम पर अक्द हराम है और नामहरम से अक्द जायज है, ये मकसद है, या महरम नामहरम के लिए छू सकते हैं पकड़ सकते हैं, ये मकसद है, क्या मकसद है, बहरहाल इख्तलाफात है, लेकिन साबित ये है कि वो नामहरम ही रहती है, महरम नहीं हो जाती, और जब नामहरम रहती है तो हिजाब भी साकित नहीं है। बहुत से उलमा पुराने कुछ कायल थे कि जब मायूस हो जाए या ऐसा हो जाए तो हिजाब अगर नहीं भी करे तो कोई हरज नहीं है, और उन्होंने फतवा नहीं दिया कि साकित है, कोई हरज नहीं है, ये कह के टाल दिया बात को, तो साबित नहीं है और हदीस के नज़दीक बिल्कुल साबित नहीं है, इसलिए जो है कोई ऐसी हदीस भी नहीं नज़र से गुजरी। एक हदीस है इस तरह की कि जिसमें इसका तस्करा है, मगर उसमें भी बहुत ही इख्तलाफात हैं उस हदीस के माना करने में, कि जिसकी वजह से ये साबित नहीं हो सकता है कि पर्दा इन पर से साकित है। गरचे हमारे दरमियान हमारे समाज में और इज्तिमा में ये मशहूर है कि जब बुढ़ी हो जाती हैं तो ऊपर से पर्दा साकित हो जाता है, वो बुढ़ी जाने के मानी वही हैं कि जब मायूस हो जाती हैं तो उन पर से पर्दा साकित साकित नहीं है, वही लफ्ज मैं फिर से दोहरा रहा हूँ कि अगर हिजाब नहीं करते तो हरज नहीं है, गोम के माना साकित ही का हो जाता है, लेकिन वो लफ्ज नहीं बोलते, क्योंकि साकित होना साबित होना चाहिए, तो हदीस में जो हदीस के माना करने में इख्तलाफ है उस हदीस में लफ्ज आई है,
कि हराज नहीं है, तो उसी से बहुत से लोग फतवा देते हैं कि साबित है या नहीं कहना चाहिए, लेकिन फतवा की शक्ल में कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन बेहतर है कि वो हिजाब करे, मगर ये जरूर अलबत्ता खंदावर नहीं है, ये तारीफ है। पहले लोग हंसते थे, लेकिन हम कहते हैं कि अकली एतवार से हंसना नहीं चाहिए, खंदावर नहीं। कि बहुत सी औरतें माशाल्लाह से जब पर्दा वाजिब था तो साकित किए थी, और जब इख्तलाफ हो गया कि साकित है कि नहीं तो वाजिब कर लिया, जब 70 साल की हो गए तो पर्दा करने लगी, जब वाजिब था तब तक नहीं किया है। वह उनके लिए मैं दुआ करता हूँ कि बहरा जब भी देर आया दुरुस्त आया इंशाअल्लाह, खुदा बंदे आलम जो है इसको कबूल फरमाए, और कबूल फरमाने का मतलब ये कि जो हिजाब नहीं किया उसका कफारा ये हिजाब बन जाए। और इसके अलावा मैं क्या कह सकता हूँ, और दुआ करता हूँ कि शायद उनके इस अमल को देख करके, चूँकि खंदा आवर इसलिए नहीं है इसलिए कहा कि मुमकिन है कभी कोई अमल काबिल हिदायत हो जाता है, शायद नौजवान बच्चियों के लिए काबिल हिदायत हो जाए कि ये बुढ़ी जिसको कोई ज़रूरत नहीं है मगर फिर भी बेचारी अपने को ढाक रही और पर्दा कर रही है, तो अब हम पर भी चाहिए कि हमको कर ले, मुमकिन शायद हिदायत हो जाए और काबिल तशवीक हो। लिहाजा इसका उम्र तय करना है कि हिजाब जो है वो किस उम्र में जाके साबित हो जाती है, ये मुअय्यन नहीं। दूसरा सवाल मैं पढ़ता हूँ, ये भी औरतों की तरफ से, कि मौला अली के बारे में कुछ लोगों का कहना है कि वो सैयद नहीं और ना ही उनकी औलाद जो जनाब सैयदा से नहीं वो भी सैयद नहीं, सैयद सिर्फ जनाब सैयदा की औलाद जो इमाम हुसैन और इमाम हसन और इमाम हुसैन इस्लाम के बच्चे हैं। इत्तफाक ये है कि इस बात में अगर ऐसा कोई कायल है तो कन्फ्यूज़न है, और अगर लिखने वाला कायल है तो कन्फ्यूज़न है, और ये शक जो पैदा हुआ है दुरुस्त नहीं है। पहली चीज़ तो ये है कि हज़रत सैयदा से सयादत नहीं है, मोहकम होती है लेकिन सयादत उनसे नहीं है। हज़रत सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के बेटे जो हैं वो रसूलुल्लाह के बेटे कहलाए, ठीक उसी तरीके से जैसे हज़रत ईसा मरियम के बेटे होने के साथ इमरान मरियम के बाप हैं, इसलिए हज़रत ईसा इमरान की तरफ नस्बत हो गई और इमरान के बेटे कहलाए, उनके बाप नहीं था कोई, लेकिन इनके बाप हैं अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम। मगर अल्लाह ने जो है वो हसनैन अलैहिस्सलाम को रसूलुल्लाह का बेटा बना के रोज मुबाहला भिजवा दिया, अकुल तआलु नदउ अबनाना व अबनाकुम व नसाना व नसाकुम व अनफसना व अनफसकुम, तो अबनाना व अबनाकुम तो अपने बेटों को लाओ, मैं अपने बेटों को, और इमाम हसन इमाम हुसैन को मुबाहला में लेके गए। बस कुरान की नस से इमाम हसन इमाम हुसैन बेटे इब्न इब्न कहलाए रसूल के। और पता नहीं ये मजलिस के निकात हैं मेरे, आप लोग इस तरह मुतवज्जे हैं कि नहीं, इब्न कहते क्यों हैं, इब्न माने बेटा होता है, और आप रोजाना सुनती हैं कि फला इब्न ने फला पर सूरह फातिहा पढ़ दी, इब्न मानी बेटा। इब्न लफ्ज बिना से है और बिना के मानी बुनियाद के हैं, यानी रसूलल्लाह की बुनियाद, रसूलल्लाह की बिना और बुनियाद। रसूलल्लाह कुछ भी नहीं है, कुरान कहता है मा मुहम्मद इल्ला रसूल, मोहम्मद कुछ भी नहीं है सिवाय रसूल के, बस मोहम्मद की नहीं बल्कि रिसालत की बुनियाद इमाम हसन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। चूंकि यही बुनियाद है इसलिए अल्लाह ने इनको इब्न की जगह पर मुबाहला में भेजा, और इन्हीं के दम से रिसालत परवरदिगार कायम व दायम, उन्हीं की वजह से कायम व दायम है। इमाम हुसैन ने शहादत दी, अपने खून से मजबूत कर दिया, और अपनी नस्ल में एक ऐसा बेटा है ये कि दीगर शहादत देते रहे, और एक ऐसा है कि जो आएगा तो दीन को मोहकम और मजबूत करेगा कि जो पर्दा गैब में मौजूद है। तो बस असल जो है वो ये लोग। लेकिन हजरत जहरा सलामुल्लाह अलैहा ये बात याद रखें कि सयादत का ताल्लुक हजरत अली से भी नहीं है, और सयादत का ताल्लुक जिनको हम दुश्मन कहते हैं, खुसूसन मैं बराबर लानत करता हूं और बहुत से लोग नहीं करते हैं, करना सबका मकसद है मगर नहीं करते हैं डर के मारे, चूंकि वारिद नहीं हुआ,
लेकिन बड़ी कैद के साथ करते हैं। कहते हैं लान अल्लाह खुलफा बनी अब्बास, जितने बनी अब्बास हैं उनके खुलफा पर लानत हो, इसलिए सब कातिल अइमा अतहर मुसलम रहे, हम खुलफा पर लानत, बनी अब्बास पर नहीं, लान अल्लाह बनी अब्बास। अब्बास रसूलुल्लाह के चचा थे, अब्बास भी सैयद हैं, मुस्तहक के खुम्स हैं, और उनकी औलाद रसूलुल्लाह ने अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास को खुम्स का पैसा दिया तो महर करार दिया और आगद हुआ। उबैदुल्लाह इब्ने अब्बास को खुम्स के पैसे से महर करार दिया तो आगद हुआ। अब्बास जो है सैयद, सयादत का ताल्लुक बनी हाशिम जनाब हाशिम से है, हजरत हाशिम जो है ये सैयद करार पाए, इसलिए हमारे पास बहस है कि जो ये आयत मौजूद है खुम्स के वालम अन्ना मगानिम तुम मिन शैइन फअन्ना लिल्लाहि खुम्स वलिर्रसूल वलिज़िल क़ुर्बा वलियतामा वबनिस सबील, तो ये जो आयत आई है कि अल्लाह का और रसूल का और फिर ज़िल क़ुर्बा का और फिर यतामा का और फिर इब्न सबील का, तो यतीम और इब्न सबील सब कहाँ के होंगे, का ये सैयद होंगे यानी इसी में कराबतदारों में से होंगे। ये कराबतदार में से कौन है तो यहां पर बहस होती है, और यह बताते हैं कि बनी हाशिम हर वो शख्स जो मुंतसिब है, निस्बत जिसकी बनी हाशिम से है, वो सादात मुस्तहक खुम्स है। खुम्स के भी दो हिस्से हो गए, जो एक हिस्से में छह हिस्से हुए खुम्स के, तीन हिस्सा जो है एक हिस्सा अल्लाह का है, एक पैगंबर का है, एक कराबतदार, कराबतदार तरीन करीब तरीन अगर कोई है तो वो सिर्फ हजरत जहरा है, उनके बाद हजरत अली। क्यों? इसलिए कि हजरत अली के बाप और रसूल अल्लाह के बाप सगे भाई थे मादरी, बाप तो एक ही है अब्बास के भी उनके भी, लेकिन सगे भाई मादरी, एक ही माँ के दो बेटे, एक जनाब अब्दुल मुत्तलिब के एक बेटे अबू तालिब और उसी बीवी से दूसरे बेटे अब्दुल्ला। लिहाजा अब्बास ने इसीलिए मीरास के लिए जब खड़े हुए थे, उनका हदफ मीरास लेना नहीं था, उनका मकसद था लोगों के सामने आया करना कि रसूल का सबसे करीब कौन है रसूल के बाद, तो उनका कुछ मीरास बांट दी जाए तो पता चल जाए कौन करीब, मीरास का जो हकदार होता है वही करीब, जो होता है वही होता है। जैसे ही खड़े हुए अमीर मोमिनीन ने फरमाया मेरे होते हुए, चूंकि ये कायदा रसूलुल्लाह बना गए कुरान बना के दिया कि अगर करीब से करीब तर मौजूद है तो बईद वाले को हक नहीं है, तो करीब से करीब तर अब्बास नहीं है। लोगों ने कहा था कि आप चचा हैं, आप ज्यादा करीब कौन होगा, अली भतीजे हैं, अली चचाजात भाई हैं, जब चचा मौजूद है चचाजात भाई ना, बेशक इसमें कोई शक नहीं। अगर मेरी दादी से मेरा बाप और मेरा चचा और उसमें जाहिर है कि एक और भी जो कि फर्ज कीजिए मेरा ससुर हो जाए, तो अब अगर उसकी विरासत मिलनी हो और बटनी हो, एक लड़की है लड़की के अलावा भी कौन हिस्सेदार होगा, अगर फर्ज करें, वैसे हमारे यहाँ कायदा ही है कुरान का कि जो करीब तरीन है उसका सारा के सारा हिस्सा है, आधा लड़की के जो है निस्फ, अगर कोई और है तो सुल्थ एक तिहाई, नहीं तो निस्फ आधा हिस्सा, और उसके बाद आधा बचा तो रद्दन यानी फिर पलट के उसी को जाएगा, सबसे नजदीकतर वही है बाप की अकेली, तभी किसी को हक ही नहीं खड़ा होने का। उसके बाद चचा को पकड़ के लाए कि चचा है, तो बताया कि चचा करीब नहीं है, माँ जो है अलग है इसलिए दूर हो गए, और हजरत अली अलैहिस्सलाम करीब हैं तो इसलिए कि इनकी दादी और रसूलुल्लाह की दादी एक थी। लिहाजा अल अक़रब यबअदुल अल अक़रब यमनउल अबअद, अक़रब यानी करीब तरीन जो है वो दूर वाले को रोक देता है। बस हक ये है, खुलासा बनी हाशिम यानी जनाब हाशिम के जिनके बेटे मुत्तलिब के भतीजे होते हैं, शैबतुल हम्द नाम था और वो अब्दुल मुत्तलिब इसलिए कहलाए, आज 10 दिन से तकरीर कर रहा था अब्द अब्दियत माबूद इबादत, अच्छा नहीं लग रहा था लोगों को कि यही एक लफ्ज बार बार घूम के क्यों आ रहा है, कहले मैं समझ में नहीं आता ये क्या बकरे, हालांकि हर रोज का मतलब अलग था, एक ही नहीं था
और दकीक तरीन था, कोशिश किया कि सादे अल्फाज में आप तक पहुंचाएं। अब्द यानी बंदा यानी गुलाम, और चूंकि हजरत हाशिम जवानी में दुनिया से चले गए और उनके ये एक बेटे थे कि जिनका नाम, एक बेटे ही नहीं थे यानी ये एक बेटे ऐसे थे, इनका नाम जो है शैबतुल हम्द था। इनकी परवरिश इनके चचा ने मुत्तलिब ने किया, चूंकि उनके साथ रहते थे। अरब का कायदा था कि जब किसी की परवरिश कोई करता था कहते इसका गुलाम हो गया, तो कहते अब्दुल मुत्तलिब के नाम से मशहूर हो गए, हाय हाशिम के बेटे। इसी तरीके से असद ये भी हाशिम के बेटे हैं, और इनकी बेटी थी फातिमा बिनत असद। रिश्ते में असद जब हाशिम के बेटे हुए और मुत्तलिब के जो अब्द हुए यानी शैबतुल हम्द वो भी बेटे, तो दोनों भाई हो गए। तो फातिमा बिनत असद और हजरत अबू तालिब का अब्द हुआ चचेरे में। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या अली, तीन ऐसी फजीलतें हैं ये कायनात में किसी के पास नहीं है, हद ये है कि मेरे पास भी नहीं। तीन फजीलतें ऐसी हैं ये कायनात में किसी के पास नहीं और हद ये है कि मेरे पास भी नहीं है। क्यों हद ये है? पहले एक मुकदमा। रसूल अल्लाह ने फरमाया कि सारी कायनात में सबसे आला और अफजल मैं हूं, और मेरी वजह से। क्यों मैं हूं तो बयान करना शुरू किया। आदम है, आदम का शीश है, और उसी के बाद पूरा एक कबीला यहां तक ले आए कि हाशिम है, और हाशिम के बाद बनी हाशिम पूरी कायनात में अफजल है, और बनी हाशिम में मैं सबसे अफजल हूं। मगर या अली, एक निस्बत ऐसी है कि जो मुझ में नहीं है, आप अफजल तर मुलाहजा कीजिए। तीन ऐसी सिफतें, वो ये है कि पहली सिफत कि तुम काबे में पैदा हुए, हम काबे में नहीं पैदा हुए। ये फजीलत तुम में है, कायनात में किसी में नहीं, आता मुझ में भी नहीं। दूसरी फजीलत, तुम मां और बाप दोनों के एतबार से बनी हाशिम हो, और मैं खालिस बाप के एतबार से हूं, मां के एतबार से बनी हाशिम नहीं। क्योंकि फातिमा बिनत असद बनी हाशिम थी। और तीसरी फजीलत यह है कि तुम्हारी ज़ौजा सैयदतुन निसाइल आलमीन वो मेरी ज़ौजा नहीं। तो ये बात जो है वो आला तरीन अफजलियत अमीरुल मोमिनीन को हासिल है। अलावा इसके कि अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम हाशिम के पोते पर पोते। लेकिन एक नुक्ता और सुन लें, हजरत हाशिम के बेटे जो अब्दुल मुत्तलिब कहलाए वो भी सैयद थे जो बनी हाशिम है, और अब्दुल मुत्तलिब के बेटे अबू तालिब का लकब था सैयदुल बतहा, सैयदुल बतहा था। और अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम को जो कह रहा सैयद नहीं थे नसब के दबार से, तो सुने कि हाशिम सैयद, सैयदु वल्द आदम हाशिम, और फिर उसके बाद अब्दुल मुत्तलिब सैयद, अबू तालिब सैयद, अली इब्ने अबी तालिब भी सैयद, और खालिद नहीं सैयदुल औलिया वल वसीयीन, तमाम वसीयों का सरदार, तमाम वलियों का सरदार, सैयद दर सैयद। लिहाजा हजरत इस्लाम सैयद आए मुंतहा सैयदतुन निसाइल आलमीन हजरत जहरा आए। अब फर्क यह हुआ कि अब्बास इब्ने अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम, मोहम्मद हनफिया इब्ने अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम, ये लोग भी सैयद हैं, मगर ये सैयद है बनी हाशिम। लेकिन हसनैन अलैहिस्सलाम माँ भी सैयदतुन निसाइल आलमीन, बाप भी सैयदुल वसीयीन, खुद भी सैयदुल शबाब आलिल जन्ना, यानी तीन तरह की सियादत। जब मुहकम तरीन आला तरीन अफजल तरीन सियादत हुई, जिसकी वजह से बनी फातिमा तमाम सादात पर भी अफजल हैं। बस इतनी सी बात है। लेकिन वली का मौला अली का बुलंद तर नारा हैदरी, खुशनूदी इमाम जमाना बुलंद तर सलवात। मैं समझता हूँ शायद काफी है यहां तक, अब आगे मजलिस नहीं पढ़नी है फिर इंशाल्लाह।
सवाल का जवाब अगर खत्म हो गया तो। सवाल आया ही नहीं मालूम किसकी तरफ से है कि वालदैन दुनिया से जा चुके हैं, उनको राजी करना करने का क्या तरीका है। ज़ाहिर है कि उनकी खुशनूदी मलूज नज़र रहना चाहिए और राजी करने का तरीका है बेहतरीन ईसाल करते रहना उनको, यानी चीज़ों को पहुंचाते रहना। ईसाल के मानी अरबी में पहुँचाना, इसे ईसाल सवाब, यानी सवाब पहुँचाएँ उनको। ज़ाहिर कि सवाब पहुँचा, ज़ाहिर कि ये मुर्दा बेबस हो जाता है जाने के बाद, कोई अमल नहीं अंजाम दे सकता, हाथ पैर ख़त्म हो गए उसके, जो कुछ भी था यहीं था। इसीलिए बार बार जोर दे रहे हैं लोग कि जो कुछ है यहाँ कर लीजिए, जो कुछ है यहाँ कर लीजिए, बेबस ना बनिए, या आप मोहताजी की तरह देखें कि कोई कुछ भेजे तो पहुँचे आज तक। ये अल्लाह का तरहम है, उसका करम है कि जो भी इंसान यहाँ इस दुनिया में है, जो करेगा करेगा, अलावा इसके नहीं भी किया है तो उसके पूरा कराने के सिलसिले में उसने रास्ता खोल दिया। और भाई ईसाल किया करो इनके लिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा ईसाल सवाब करें और ज़ाहिर है कि वो राज़ी होंगे। जिसको भी नफ़ा पहुंचता है वो रिदायत की मंजिल पर पहुंच जाता है। वालदैन अगर नाराज़ गए हैं तो राज़ी वो इस तरह से होंगे कि ईसाल सवाब करें। ईसाल सवाब के मुख्तलिफ तरीक़े हैं, उनके लिए नमाज़ें पढ़ें, उनके लिए रोज़े रखें, उनके लिए हज करें, ज़ियारत करें, उनकी तरफ से सदक़ात जारिया करें, ये मदारिस हैं, मदरसे खोलें, इल्म दीन का चर्चा कराएं। उसका सवाब एक आलिम दीन एक तालिब इल्म को पढ़ाता है, अब वो तालिब इल्म दूसरे को पढ़ाएगा, उसका जो सवाब होगा वो तीसरे को पढ़ाएगा, चौथे को पढ़ाएगा, अला यौमिल क़यामा सिलसिला चलता रहा तो सवाब मिलता रहेगा। जिस जगह पर उसने अगर जगह तामीर करवाई है तो जिस जगह पर ये दर्स हो रहा है वहाँ सवाब होगा, ये सवाब उसको पहुँचता रहेगा। इमाम बारगाह बनवाया है मजलिस हुसैन के लिए, जहाँ मजलिस हुसैन होगी उस जगह पर सवाब होगा। इमाम बारगाह बारह में निकाह, ये रवायत है, इत्तेफाक इसी किताब में मौजूद है कि सुलेमान कंदोजी ने भी लिखा है कि इमाम बारगाह वो जगह है कि जहाँ पर जिक्र हुसैन अलैहिस्सलाम होता है। मलाइका यहां से उड़ के गए अर्श पर, और अर्श पर मिले तो बाज मलाइका ने पूछा कि भाई तुम्हारे पास एक नई किस्म की खुशबू आ रही थी, ये कहां से लाए? तो उन्होंने कहा हम नीचे गए थे। मैं नीचे क्या था? क्या जिक्र हुसैन हो रहा था? क्या हम वहीं से ले आए? ये हमें वहां तोहफे में मिला है। कहा हमें भी ले चलो। कहा खत्म हो गया। का उस जगह पर ले चलो जहां जिक्र हुसैन हुआ था। और वो मलाइका अर्श से उस जगह पर आए और जब वापस हुए तो उनको भी वही खुशबू अता हुई। तो इसका मतलब यह है कि जगह पर वो करामत बाकी रह जाती है, वो बुजुर्गी महफूज रह जाती है। इसलिए इमाम बारगाह की अजमत है, इसलिए इमाम बारगाह बनाने को कहा है। मुंतहा हुक्म मस्जिद नहीं है, एहतराम अपनी जगह पर है, और हुक्म मस्जिद नहीं है, ये भी जो है मिन्नत है परवरदिगार की तरफ से, वरना मुकद्दस जगह है, पर हुक्म मस्जिद नहीं। इसलिए मस्जिद के अंदर काफिर नहीं आ सकता, मुशरिक नहीं आ सकता। लेकिन इमाम बारगाह में अगर काफिर मुशरिक हो, कोई हर्ज नहीं। क्यों? इसलिए कि जिक्र हुसैन हो के मुमकिन हिदायत हो जाए, ये एक अल्लाह ने रास्ता खोल रखा है। लिहाजा माँ बाप को राजी करने का एक तरीका यह है, एक तरीका ये उनके लिए इसाल करना, सूरह फातिहा पढ़ना, कुरान पढ़ना, और इसी तरीके के तमाम उमूर जो आमाल सालिहा कहलाते हैं, किताबों का खैरात जारी करना वगैरह वगैरह, तो ये सब जो है आमाल सालिहा के ज़रिए से उनकी रूह को खुश करें, ईसाल करें, उनकी तरफ से जितना हो सके इस्तग़फ़ार पढ़ें। जितने इस्तग़फ़ार पढ़ते हैं, एक दफ़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी वातूब इलैह, या अस्तग़फ़िरुल्लाह वातूब इलैह, या खालिस अस्तग़फ़िरुल्लाह, उसकी जानिब से नियत करके पढ़ने और हदिया देने से एक दर्जा उसका बुलंद होता है। बाद रवायतों में है, बाद ये आला तरीन है, बाद रवायतों में है कि उसके गुनाह अफ़ होते हैं, माफ़ हो जाते हैं। जिस गुनाह में मुब्तला था यहाँ पर, उसकी सजा जो थी वहाँ पे, जो अय्याम बरज़ख़ में, वो सजा से वो बरी हो जाता है। और कितने ऐसे वाक़यात मौजूद हैं,
ज़ारत हुसैन अलैहिस्सलाम बहुत अजीम चीज़ है, अगर ज़ारत की गई उनकी तरफ से, अगर वो मुब्तला हैं तो बरी हो जाते हैं अजाब से। देखिए ये नहीं मालूम है कि किधर से सवाल आया। एक सवाल ये है कि कैन वी डोनेट ऑर्गन्स, इफ नॉट देन व्हाई डू वी एक्सेप्ट ऑर्गन्स। जाहिर कि अभी तक तो उलमा ने मुख्तलिफ है इसमें बयानात, ऑर्गन्स को डोनेट करना जो है इसके बयानात मुख्तलिफ हैं, लेकिन मौजूदा मराजे में से किसी ने बिसराहत फतवा नहीं दिया कि आप जो हैं वो डोनेट करें। मुंता बहुत से लोग कहते हैं कि अगर मसलन गुर्दा तो होता है, किसी के पास कोई बहुत ख़ास शख्सियत है दुनिया में, उसका रहना बहुत ज़रूरी है और किसी के अंदर ये तौफीक है कि उसके मजबूत हैं दोनों, एक अपना रखा और एक दे दिया, उसको कोई कबाहत नहीं होगी, परेशानी नहीं होगी, उसके खुद मौत का बाइस नहीं बनेगा, ये सारी चीज़ें हैं। सब चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए अगर दे दे तो एक बड़ी शख्सियत का बचाना उसके लिए बेहतर है, इसलिए देना जायज़ होगा। या और भी मुख्तलिफ दलाय, लेकिन साफ सरीहन किसी ने पता है, बात दरअसल ये है कि सारी मुश्किल ये है कि हम खालिस दलील अक्ल से नहीं चलते, ये सिर्फ अक्ल ये कह रही है कि बचा लेना चाहिए और दे देना चाहिए और तरस खा जाना चाहिए, ये खाली अक्ल पर नहीं चलते या खाली मोहब्बत पर नहीं काम करते। हम पाबंद हैं कौल मासूम और कौल खुदा के, अगर उससे चीज निकल आए तो फतवा होता है। मुश्किल सारी हमारी यह है कि फिर वही दोहराएंगे, पहले दिन तकरीर की थी तो बताया था कि हम बल्कि सारी कायनात मिल्कियत खुदाबंद मुताल, ये जिस्म ये आजा ये जवारे ये सब अल्लाह की मिल्कियत है, उसने हमें दिया हुआ, हम तसर्रुफ कर रहे हैं, चल रहे हैं, फिर रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, लेकिन है मिल्कियत उसकी। इत्तफाकन इसमें आया ऐसा तसर्रुफ करना कि उसे हम किसी गैर को दे दें, ये जायज है या जायज नहीं, दो मरहले में, एक मरहले में कि देने के बाद हम जिंदा रहेंगे तो उस वक्त जायज है कि नहीं, एक मरहले में ये कि देने के बाद हम मर जाएंगे, हम मर रहे हैं तो दे रहे हैं तो भी हमें आया हक को अख्तियार है, जब हम मर रहे हैं तो ये अख्तियार खुदा को हो जाएगा या नहीं, ये है इख्तलाफ और ये है बहस। दार की मिल्कियत खुदाबंदी है, उसे किसी को नहीं दे सकते। हमारे पास पैसे हैं, इस तरह की आयात है कुरान मजीद में, वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्ज, सारी चीजें अल्लाह की हैं, लेकिन इसका जवाब भी हमारे पास है कि बाज़ औकात ऐसा है कि जब मिल्कियत है तो उसे बेच भी नहीं सकते, और जब बेच नहीं सकते तो मौलाए कायनात ने क्या शब हिजरत बेच दिया अगर मिल्कियत नहीं थी उनकी तो, या अल्लाह ने मोमिनीन से नीचे उतारा है, मोमिनीन से कहा है कि इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीन, अल्लाह ताला मोमिनीन से खरीदता है उनके अनफुसहुम बिअनफुसहुम, उनके अनफुस से, उनके जानों से, उनके मालों से, और उनको जन्नत देता है, उनके जान माल को खरीदता है जन्नत के जरिए से। तो ये आयतें बताती हैं कि मिल्कियत में हम तसर्रुफ कर सकते हैं, तो ये बहस इश्तिहादी है, ये आपके लायक नहीं है कि मैं उसको करूं और खाली इसी बहस करूं कि 12 बज जाए रात के, तो बताओ फिर रिजल्ट दूं आपको, नतीजा दूं कि ये वजह है। और भी इतराजात हैं कि ये मकामात खास हैं, यहां पर अल्लाह से मामला कर सकता है, किसी घर से नहीं कर सकता, इस आयत में जो है अल्लाह ही के लिए आया है, किसी घर के लिए तो नहीं आया, तो बस अल्लाह से कर सकता है, किसी घर से नहीं कर सकता। लीजिए अब जवाब दीजिए, आप लाइए ढूंढ के ये क्या जवाब है। या और भी बहुत से एतराजात हैं और बहुत से वह हैं, तो जिस एतराजात की वजह से उलमा फतवा नहीं देते, लेकिन मगर कैद वैद लगा के देते हैं, कैद यही लगाना हुआ कि अगर किसी की बुजुर्ग मोहतरम ऐसे कि जिसका होना कौम के दरमियान जमीन पर बहुत जरूरी है, और किसी के पास दो ऑर्गन्स हैं और एक देने के बाद दूसरे महफूज रह सकता है, खुद उसको कोई जरा हतमी और नहाई आखिरी नहीं पहुंचेगा तो वो दे दे और उसकी जिंदगी को रोक ले ताकि उससे फायदा आम लोगों को पहुंचे, ये है। बस नतीजतन ये है कि आम तौर से ऑर्गन्स का डोनेट करना ज्यादा वो नहीं है।
जायज नहीं है मगर एक कायद के साथ। लेकिन दूसरा हिस्सा फिर क्यों लेते हैं? इसलिए कि याद देते हैं जो दे रहा है उसको कोई आपत्ति नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है उसको, और हमें जरूरत है अपनी जान बचाने की। जो गैर मजहब है और दे रहा है तो उसके यहाँ उसको जायज है, तो दे रहा है हमें जान बचाने की कोई मुश्किल है, इसलिए हम उसे ले सकते हैं, लेने में कोई तकलीफ नहीं है। क्यों? इसलिए अगर हम ना लेंगे तो कोई दूसरा ले लेगा, कोई तीसरा ले लेगा, तो बेहतर है कि काफिर के बजाय या गैर मुफीद लफ्ज हटा दिए काफिर वफिर का, गैर मुफीद जो जमीन पर है उनसे बेहतर है कि मुफीद जिंदा रहे, लिहाजा इस वजह से ले लेते हैं। लेने में कबाहत नहीं है, देने में कबाहत है, इस वजह से कि मिल्कियत है अपनी या नहीं, अगर ये मसला हल हो जाए तो सब कोई जायज करार दें। जी भाई अर्ज किया कि जिंदगी में तो फिर भी आप कह दें कि जिंदा है तो मेरा हक है, मरने के बाद इसका वारिस कोई और हो गया, तो अब जब कोई और हो गया तो आपको क्या हक है देने का? तो कोई और दुनिया के हिसाब से कहते हैं वारिस हो जाते हैं जो वारसा हैं। और मशहूर वाक्य सुनाई आपने सर सैयद का, जो अंग्रेजों के हाथ अपनी खोपड़ी भेज दी थी उन्होंने, और उसके बाद जब वो मर गए तो अंग्रेज चले कि सर कलम कर लें निकाल लें, तो उनके बेटे खड़े हो गए कि ले मरने से पहले तक उनका अख्तियार था, मरने के बाद मेरा हो गया, मैं नहीं देता हूँ, अब मेरी मिर्जी, अब विरासत हो गई, अब ले नहीं सकता कोई, और बात भी सही थी, मामला गलत हो गया। तो बहरहाल लेकिन वर्षा तो वर्षा है, अल्लाह की मिल्कियत है, बहस सारी अल्लाह की मिल्कियत पर है, चाहे वो मरने के बाद हो चाहे मरने से पहले हो। मरने से पहले उसने आपको इजाजत दे रखी है तसर्रुफ का, मरने के बाद जो है कोई इजाजत नहीं है, बल्कि मोमिनीन को हुक्म दिया है कि इसको दफन करो, तुम पर वाजिब है, आप मर गए आपका खत्म किस्सा, अब ये ना दफन करें तो सब पकड़े जाएंगे। मजा ये है कि एक दफन कर दे सब छूट जाएंगे, लेकिन अगर किसी एक ने भी कोताही की तो सब धरे जाएंगे, भाई तुम कहाँ चले गए थे, मुसलमान मोमिन उसको दफन नहीं किया आपने। जी विल में लिखने से भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि असली बहस जो है वह यही है कि ये मिल्कियत खुद की नहीं है, अल्लाह की है। हाँ, मरने से पहले भी अल्लाह ने ऐसा ही है कि जैसे मैं आपको ये अंगुष्ठरी उतार के दूं कि ये आप पहने खाली, ये आपको मैं देता हूं पहनने के लिए, इसके मतलब थोड़ी कि आप जिसके हाथ चाहे बेच लें, नहीं, ये आपके हक के तसर्रुफ में है, मरने के बाद मेरी मिल्कियत है, फिर वापस आ जानी चाहिए, ठीक है ना। तो इसी तरीके से अल्लाह ने तसर्रुफ के लिए दिया हुआ है आपको हाथ पैर अपना, इसलिए कि मा खलक्तुल जिन्ना वल, मैंने कहा ना बहस नहीं करना चाहता हूं वरना 12 बजेंगे, ये और भी ज्यादा बजे तो बहस नहीं, कि मा खलक्तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने खल्क ही नहीं किया मगर अपनी इबादत के लिए, जब अपनी इबादत करानी है तो जिस्म देना है, जिस्म की कुव्वत देना है, आज़ा जवारे देने हैं, तो ये मिल्कियत हमने दी है सब इसलिए कि मेरी इबादत हो, इसके थोड़ी दिया है कि आप जो है किसी को देते फिरे हैं। अभी बहुत से आयात हैं जिनके जरिए से एक दूसरे की कंट्रोडिक्टरी होती है, फिर उसके जवाब लाने पड़ते हैं, और जवाब लाना फनकारी नहीं है बल्कि इत्मीनान कल्ब के लिए, ताकि इत्मीनान पैदा हो, यकीन पैदा हो जाए कि हाँ मसला ये है। इसीलिए शर्त है मुफ्ती के लिए कि आपको हुक्म है कि ऐसे की तकलीद कीजिए कि जो ख्वाहिशात नफसानी की पैरवी ना करता हो, उसका मतलब लोग समझते हैं कुछ और, ये मतलब नहीं है, ख्वाहिशात नफसानी फतवा देने में ना करता हो, अमानत से काम लेता हो, जो हुक्म परवरदिगार मुस्तफाद होता है उसी का फतवा दे, नहीं कि दिल खा यह है कि हमारी आदत टसल हो गई है और हमने कोई बात कह दी है तो उसको हमें साबित करके रहना है, चाहे गलत हो चाहे सही हो, घुमा फिरा कर साबित करके फतवा जारी कर दे, ये जो है ख्वाहिशात नफसानी है, ऐसे आदमी की तकलीद हराम, ऐसे आदमी को कोई भरोसा नहीं है, अगर ऐसा हो जाएगा तो किसी से भी कुछ मामला कर लेगा और फतवा दे देगा उल्टा। अरे भाई ऐसे ही तो थे जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत में फतावे दिए कि इमाम हुसैन को कत्ल करना जायज है, ऐसे ही थे, ख्वाहिशात नफसानी की बुनियाद पर थे, इसीलिए मुमानियत हुई। शिया सुन्नी रोजा अलग टाइम पर क्यों इफ्तारते हैं? अच्छी उर्दू बनाई, उर्दू आ लिया, इफ्तार करना यानी
इफ्तारी खाना, इफ्तार करना जो है वो अरबी लफ्ज है इफ्तार, तो इफ्तार तो ये बहुत अच्छा उर्दू आया। तो कह रहे शिया सुन्नी अलग अलग टाइम पर क्यों करते हैं, अब ये तो शियों का आप जानती हैं, सुन्नियों जाके पूछ लीजिए क्यों करते हैं, मुझे जवाब नहीं देना चाहिए। खैर मुख्तसर लफ्जों में ये है कि वक्त ज्यादा ना हो जाए, कुछ लोग उठना बैठना चाह रहे हैं, तो मुख्तसर से मुख्तसर लफ्जों में ये है कि असल में अतिमुस्सयाम इलल्लैल ये कुरान में आयत है और हुक्म परवरदिगार है। मासूमीन अलैहिस्सलाम से पूछा कि लैल का इतलाक कब होता है, कब लैल शुरू होती है, तो आपने फरमाया कि दोनों तरफ सुर्खियां होती हैं, जब इधर की सूरज छुप जाता है गुरूब में चला जाता है, छुपना पहाड़ी के पीछे नहीं, गुरूब के लफ्ज़ के मानी छुपने के। भाइयों को शक हुआ, जिसमें अबू हनीफा जो इमाम थे उनको शक हुआ और उन्होंने कहा गुरूब माने छुपना, छुप जाए चाहे जाए छुप जाए, आफ्ताब जो है बादल से छुप जाए तब भी ज्यादा दिन चाह रहे छुप गया तो गुरूब हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है। इमाम से पूछा, इमाम ने फरमाया कि जब इधर की सुर्खी जायल हो जाए, जिधर आफ्ताब गुरूब होता है और इधर की सुर्खी वो आधे के करीब पहुंच जाए, तो बस समझिए गुरूब हो गया, और सुर्खी जायल होने से पहले नमाज मगरिब तमाम कर देना चाहिए। हमारे और आपके आखिरी इमाम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि मुझे हैरत है और लानत हो शख्स पर जो बैठा इंतजार करता रहता है और सुर्खी मशरिक की गायब और जायल कर देता है और नमाज नहीं पढ़ता है। जाहिर है कोई काम में नहीं है, मसरूफ नहीं है, देखिए काम में है, मसरूफ है, कोई ऐसी चीज है जो नमाज से हटता रहे उसमें लगा हुआ है, जहां छूट दिया इस्लाम ने ठीक है, तभी तो टाइम बनाया है कि मगरिब से लेकर के 12 बजे तक कभी पढ़ लेना भाई, लेकिन ये थोड़ी नहीं है कि बैठे कब लड़ा रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, आंखें लड़ा रहे हैं, बहसें लड़ा रहे हैं, मगर ख्याल नहीं है। और पाबंद बहुत से तो ऐसे हैं कि अहमियत इस कदर देते हैं कि ताराजू तौल रहे हैं सौदा, और अजान की आवाज सुनी जैसे ही वहीं छोड़ दिया कि बाद में आना हो, नहीं तो ले जाओ जाओ, और फिर नमाज पढ़ा उसके बाद तब फिर गए उन्होंने तौला, ऐसे भी पाबंद है। अब ये कि पाबंदी के मानी ये भी नहीं है कि आप जो है इनखराम पैदा करें, और पाबंदी में ये भी बात का छूट है, जैसे अभी छूट थी, अभी मैं रास्ते में कहता हुआ चला रहा था मुझे देर हुई आने में, तो मैंने कहा भाई देखिए रोजा रख करके अगर किसी का नफ्स इस कदर ताकत नहीं रखता है कि वक्त आने के बाद वो इंतजार कर सके, तो उस पर फर्ज है वाजिब है कि पहले वो रोजा इफ्तार करे तब नमाज पढ़े, यानी नमाज जो कि वाजिब है अव्वल वक्त जो है मुस्तहब है, लेकिन नमाज वाजिब है पढ़ना अदा करना अव्वल वक्त मुस्तहब है, मगर अगर किसी का नफ्स ताकत नहीं रखता है वो 10 मिनट और रुक सके वरना रवाना हो जाएगा, या नहीं तो इस हालत में हो जाएगा कि इमरजेंसी ले जाना पड़ेगी, तो फिर उसको चाहिए कि वो जो है इफ्तार करे पहले फिर नमाज पढ़े। तो आज के दिन सब लोग ऐसे ही समझ लेते थोड़ा इफ्तार कर लेते तब मिजाज है। तो सुन्नियों के यहाँ ये मसला हुआ कि गुरूब को लेके बैठ गए, उनका जब छुप जाए तो हो गया, बस इधर थोड़ा सा सनसेट, अब चूंकि तरक्की याफ्ता जमाना आया सनसेट मालूम होने लगा, वरना पहले तो पहाड़ियों के पीछे चला जाता था तो खोल लेते थे, तब कौन सेट था नहीं मालूम, और अब ये कि चूंकि सब दे रहे हैं कि नहीं अभी सूरज गुरूब नहीं हुआ तो सनसेट जैसे ही हुआ वो हमरे मशरिकी जो है उसको जायल होने के लिए तैयार नहीं हुए और खोल लेते हैं, जैसे वो पहले खोल लेते हैं, हम बफरमान इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम उतने वक्त तक इंतजार करते हैं। अलावा इसके ये मलहूज नजर रहे हैं कि रोजे को आपने तमाम कर दिया, रोजा तमाम करने को है, तमाम क्या कहा जब लैल दाखिल हो गया, जैसे ही लैल दाखिल हुई आपने तमाम कर दिया, आप बरी जिम्मा हो गए, अब खाइए न पीजिए न कुछ भी कीजिए तब भी रोजा आपका शिकस्ता हो गया, तमाम हो गया, अब रोजा नहीं है, अब उसका खोलना कोई माना नहीं रखता। इफ्तार और फतूर की लफ्जें इसलिए आई हैं कि चूंकि खाना बंद था लिहाजा उसको तोड़ना है, फतूर के माने तोड़ने के, अभी तक बंद किया था आपने तोड़ लीजिए, तो इसलिए तोड़ रहे हैं, इसलिए तोड़ रहे हैं का मतलब ये कि वाकई तोड़ रहे हैं, यानी बैठ गए दस्तरखान पे तोड़ने ही लगे। खुलासा ये है कि वो लोग इंतजार नहीं करते हैं,
और गुरूब जैसे ही सेट हुआ उसी पर वो इफ्तार कर लेते हैं। और हम जो है बफरमान हजरत छठे इमाम ये कानून पर अमल करते हैं। रोजे मेहंदी लगा सकते हैं यानी सर पर मेहंदी ना लगाएं, क्योंकि सर से रवायत में भी मौजूद है उससे ठंडक पहुंचती है और जहन तक और तरी जाती है, जिसकी वजह से एक किस्म का गोया खुमार आता है और इंसान को बहज्जत और खुशी आती है, यानी उसके जिस्म को राहत पहुंचती है। जो मेहंदी जो है ठंडक पहुंचाती है, इसलिए रवायत में आया है कि मेहंदी सर पर न लगाएं रोज़ा रख करके, बगैर रोज़ा तो चाहे इतना लगाएं कोई मसला नहीं है, रात में लगाएं सवेरे धो लें, लेकिन हाथ पर लगा सकते हैं, कोई हराज नहीं है, क्योंकि हाथ पर मेहंदी लगाने से तरी जो है नहीं आती। दाढ़ी में भी लगा सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। सर पर खाली ममानियत आई है वो भी मकरूह है, कहते हैं हराम नहीं है, एहतियातन न लगाएं तो बेहतर। ये मैं नहीं समझ पाया। अच्छा मकरूह है शायद, व्हाट इज मकरूह, व्हाट डज इट मीन, मकरूह ही है ना इंशाल्लाह। किसका सवाल है? लेडीज का। हाँ मकरूह ही मुझे लग रहा है, एम ए के यू के आर यू एच है, ऐसे ही मकरूह ही लग रहा है। अभी बताया कि मकरूह के मानी क्या होते हैं, पहले समझ लीजिए आप। पांच हुक्म अल्लाह ने मुय्यन किए हैं, रसूलुल्लाह ने बयान किए हैं। एक हुक्म जो है वो वाजिब है जिसका करना लाजिम है, एक हुक्म जो है वो हराम है जिसका न करना लाजिम है, करना जो है अनवैलिड, और एक जो है वो हुक्म मुबाह है चाहे करें चाहे ना। मसलन पानी इस वक्त पीना जो है मुबाह है मेरे लिए, चाहे पीऊं चाहे ना पीऊं, पीऊंगा तो मेरी ख्वाहिश है, नहीं पी रहा हूं तब भी मेरी ख्वाहिश है। एक दफा ऐसा है कि नहीं अगर मैं ना पीऊं तो मर जाऊं तो वाजिब है पीना, एक दफा ऐसा अगर पीऊं तो मर जाऊंगा तो हराम है पीना, यही पानी तीन हुक्म ले गया। एक दफा जो है वो ऐसा है कि हुक्म जो है मकरूह है, एक दफा मुस्तहब है, मुस्तहब है यानी काम करने में सवाब है और ना करने में कोई अजाब नहीं है, जैसे कि नमाज नाफिला या आमाल शब कदर मुस्तहब है, करने में बहुत सवाब है और ना करने में कोई अजाब नहीं है। या मसलन मकरूह यानी वो चीज कि जिसके ना करने में सवाब है, यानी क्या मतलब, यानी तर्क करना बेहतर है, न करना बेहतर है, लेकिन अगर कोई कर गया है तो कोई अजाब नहीं है, कर गया तो कोई बात नहीं, लेकिन न करना बेहतर है, बेहतर है। वो मकरूह आया कैसे, हुक्म कैसे हम मकरूह समझे कि ये मकरूह है, कभी कभी लफ्ज मकरूह खुद ही इस्तेमाल हुआ कि फला चीज जो है वो मकरूह है तो हम समझे कि ये मकरूह है। कभी कभी ऐसा हुआ कि एक रवायत में हुक्म आया है कि ना करो और उसी इमाम से दूसरी रवायत में आया है कोई हर्ज नहीं है इस काम के कर लेने में, तो अब दोनों को मिलाते हैं तो बीच का रास्ता मकरूह है, यानी ना करना बेहतर है, अगर कर गया तो कोई बात नहीं, तो ये नतीजा लिया ये उसे मकरूह कहते हैं। बस खुलासे के तौर पर आप याद रखें मकरूह उसे कहते हैं कि जिसके न करने में बेहतरी है और बल्कि तर्क करने में सवाब है और बजा लाने में कोई अजाब नहीं है, कोई हराज। शायद इनका मंजूर यह कैन भी कि सदका टू रिलेटिव्स यानी रिश्तेदारों को सदका दे सकते हैं कि नहीं, अजीब सवाल है और बड़ी इसमें गुंजाइश है कि मंजूर क्या है इनका। सदका देना जो है अजीजदारों को तो दिया जाता है, सदका जो है मुस्तहक को दिया जाता है, जो मुस्तहक है सदके का उसे दे, चाहे वो अजीजदार हो चाहे गैर अजीजदार हो, लेकिन आपको मंजूर क्या है रिश्तेदार से। देखिए एक रिश्तेदार होता है जैसे मेरा मेरा बेटा है, मेरी बीवी है, मेरा बच्चा है, मेरा बाप है और मेरी माँ है, और मैंने सदका निकाला और इनको दे दिया, ये दुरुस्त नहीं, इसलिए कि ये इनका नफका मेरे ऊपर वाजिब है,
जिनका खर्च चलाना खुदा की जानिब से हम पर वाजिब है, वो बाप है, वो माँ है, वो बेटे हैं, औलाद हैं, वो भी 18 साल 19 साल की उम्र तक, कम से कम दुनिया के हिसाब से, लेकिन उखरवी बाले बुलूक की हद तक, और लड़कियों को तो ता आखिर जब तक उनकी जमानत न हो खर्चेगी। तो जिनके अखराजात और नफका हम पर वाजिब है उनको सदका देना कोई माना नहीं रखता, सदका जायज नहीं, हमको देना, दूसरे दें नहीं है तो दे रहे हैं कोई बात नहीं, लेकिन हम ही सदका निकाल कर दें ये कोई माना नहीं, तो उनका खर्च हमारे ऊपर है, हम खर्च दें सदका क्यों दें, सदका मुस्तहक पर है, मुस्तहक ही नहीं है, क्यों मुस्तहक नहीं, इसलिए खर्च हम पर वाजिब है, तो कहां से मुस्तहक है, मुस्तहक को दिया जाए, मुस्तहक क्या माने, हकदार, हकदार क्या माने, यानी जिसके पास साल भर के खाने पीने का खर्चा नहीं है वो मुस्तहक है, उसको देना चाहिए। अब बहुत से लोग ये भी पूछते हैं कि सब कुछ है मगर गाड़ी नहीं है उनके पास, सब कुछ है मगर बेहतरीन लिबास पहनने को नहीं है, सब कुछ है खा पी रहे हैं आराम से साल भर चला सकते हैं सब कुछ है, मगर क्या करें वो फला चीज में जो है वो जरूरियात है, मसलन फर्ज कीजिए क्या चला है नाम भूल जाता हूँ, आला किस्म का फोन नहीं है वो खरीदना है, अब उनके पास नहीं, सबके पास है इनके पास नहीं है, तो आखिर तो ये मुस्तहक नहीं है, मेरे इशारात हैं आप समझ लें कि इससे भी नीचे भी बातें जाती हैं, तो ये मुस्तहक नहीं है, मुस्तहक वो है कि जिसके पास साल भर का खाने का अज़ूका ना हो वो मुस्तहक है, उसके उसे सदका दिया जाता है। सदका दो तरीके का होता है, एक सदका खैरात जारिया है कि मुस्तहब है, और एक वाजिब है, वाजिब यही है जो कल आपको निकालना है, ये भी सदका है, यानी फितरा, ये ज़कातुल फितरा सदका है, खुद ज़कात भी सदका है, ये ज़कात वाजिब है, ये फितरा वाजिब है, ये भी मुस्तहक ढूंढ के दिया जाता है, और इसमें एक शर्त लगा दी गई, चूंकि ज़कात सादात पर हराम है, इसीलिए इसे खुम्स बनाया गया है, और खुम्स में ज़कात में अल्लाह शरीक नहीं है, अल्लाह ज़कात नहीं लेता, उसके नाम पर दिया जाता है लेकिन वो खुद ज़कात नहीं लेता, मगर खुम्स में हिस्सेदार है। وَعَلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ، اللہ جو ہے خمس لیتا ہے، یہ کیوں چھٹے امام حضرت امام جعفر صادق مصحف ناطق علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ یہ کیوں آپ نے فرمایا لِکَرَامَتِنَا، ہماری بزرگی کو بلند کرنے کے لیے ایسا کیا اللہ، کہ خود بھی شریک ہو گیا خمس لینے میں، جبکہ زکات ہاتھ کا مائل، زکات نہیں، اس لیے سادات پر زکات حرام ہے، تو نسل کے اعتبار سے سید ہے، یہ بھی گوش گزار رہے، اتنی بات کہتا جاؤں بہت کامن ہے کہ بہت ضروری ہے، سید نسل کے اعتبار سے میرے منہ سے نکلا ہے یاد رکھیے گا، یعنی جو حلال زادہ ہو وہی سید ہے، اگر کوئی حرام زادہ پیدا ہوا ہے اس ولو کی باپ سید تھا تو وہ سید نہیں ہے، کیوں؟ اس لیے کہ نسب جو ہے وہ باپ سے لیتے ہیں اور اس کو اسلام نے ماں کی طرف نسبت دیا ہے، لہذا اسے سید نہ کہیں۔ ایک اور چھوٹا سا اختلاف سید کے لیے سن لیں، وہ یہ ہے کہ آیا تنہا ماں کی طرف سے، حلال زادہ ماں جو ہے سیدانی ہے، باپ جو ہے وہ شیخ ہے، باپ جو ہے سید نہیں ہے، غیر سید ہے، تو آیا یہ بچہ جو ہے یہ سید ہوگا کہ نہیں؟ ہم جب بحث کرتے ہیں سید ہوگا کہ نہیں ہوگا، یہ اجتماعی بحث نہیں ہے، سماجی بحث نہیں کر رہے ہیں، یہ شرعی بحث کر رہے ہیں، خمس کا مستحق ہے یا نہیں۔ علماء اختلاف رکھتے ہیں، سید مرتضی علی اللہ مقام ہو اس کے قائل تھے کہ جو اپنی ماں کی طرف سے بھی بنی ہاشم کی طرف منتسب ہے وہ مستحق کے خمس ہے، اور دلائل یہی سب ہیں، حضرت زہرا و حضرت مریم و حضرت عیسیٰ وغیرہ ذالک، لیکن سارے علماء قائل ہیں مختلف احادیث کی بنیاد پر کہ نہیں، صرف باپ کی طرف سے اگر منتسب ہے ہاشم کی طرف تو وہ سید ہے، مستحق کے خمس ہے۔ سماج میں کیا ہے وہ آپ جانیے اور آپ کو کام جانے کہ کون سید ہے کون سید۔ یہ ایک سوال اور ہے، یہ شاید میں سمجھتا ہوں آخری اس کے بعد کی میں سمجھ نہیں، بلایات اور شیاطین سے چھٹکارا کی دعا یا طریقہ بتائیں۔ عین
नहीं मान। जाहिर के बलिया तो शयातीन, यानी अगर आपको ये शक है कि शयातीन अगवा कर रहे हैं या मसलन सहर और जादू कर दिया गया है, मासूमीन अलैहिस्सलाम की तरफ से बहुत सी दुआएं मुस्तजाब वारिद हुई हैं और उनके तरीक़े अलग अलग हैं। मुख्तसार ये है कि छठे इमाम से और आठवें इमाम से और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से, खुद रसूलुल्लाह से मुख्तलिफ रवायात वायद हैं। उनमें से एक बहुत मुस्तनद की इन सारे इमामों से है, वह है आयतल कुर्सी। अगर किसी को शक है कि उसके ऊपर शयातीन का हमला है या सहर व जादू या अज़ान कबील दुआ तावीज, तो अगर 11 दफ़े वो जो है विर्द करे आयतल कुर्सी का और उसको दम करे, तो इंशाअल्लाह उसके सहर व जादू ख़त्म हो जाएगा। खुसूसन उल्टा अगर मालूम हो तो, आयतल कुर्सी उल्टी दम करे, उल्टी यानी हुफिया खालिदून से शुरू करे वहाँ तक पहुँचे। उसका तरीक़ा होता है और वो आम नहीं, हर आदमी के बस का नहीं अमल होता है उसके बाद तक। लेकिन ऐसे भी सीधा सीधा आयतल कुर्सी अगर 11 दफ़ा दम करे और करे तो वो बलियात से महफूज रह सकता है। और अगर किसी काम और हाजत के लिए जा रहा है, निकल रहा है घर से, 3 दफ़ा आयतल कुर्सी नियत करके उस काम की, मेरा ये काम हो जाए और पढ़ के निकले तो काम हो जाता है। और इसके अलावा जो है नज़र लगने के लिए तीर ब हदफ सूरे वैलुन लिकुल हुमज़तिल लुमज़ा, या अगर उसे पढ़ के फूकें तो नज़र ख़त्म हो जाती है। वैसे 4 कुल हैं, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल या काफिरून, कुल हुवल्लाहु अहद। ये 4 सूरे जो हैं इनको भी पढ़ करके फूकें तो नज़र दूर होती है। और इसके अलावा भी बहुत से हैं, इसकी किताबें मुस्तकिल हैं, अज़ाए दुआ तावीज़ बयान करने नहीं आए, मुख्तसर ये बयान कर दिया आप ही कहने से। अगर नमाज में ज़्यादा रकत हो जाए तो क्या हुक्म है, गलती से या कम पढ़ लें? ज़ाहिर कि इसकी शक्लें, अगर नमाज में रकत ज़्यादा हो जाए का मतलब यह है कि अगर 3 रकती नमाज मगरिब की पढ़ रहे थे आप और 4 हो गई तो 2 सजदे सहव करेंगे, 4 उसी पे ख़त्म करेंगे तशाहुद के बाद, ये नहीं मालूम है तीसरी है कि चौथी, शक पैदा हो गया, और तशाहुद के बाद फिर जो है नमाज सलाम सलाम के बाद जो है वो 2 सजदे सहव करेंगे, ये ज़्यादा हो जाने पे। लेकिन अगर शक है कम होने का, 4 रकती नमाज थी, शक हो गई कि तीसरी है कि चौथी है, तो उसको तीसरी मान करके सलाम फेर के 1 रकत नमाज खड़े होकर के पढ़ेंगे, खाली सूरह हम्द पढ़ेंगे, रुकू करेंगे, सजदा करेंगे, तो जाओ सलाम तमाम। अगर 4 रकती नमाज थी, शक हो गया कि तीसरी है कि चौथी है कि पांचवी है, ये भी नहीं मालूम, इतना ज्यादा गायब हो गए थे ईंटे गिलने में कि खबर ही ना रही कि तीसरी थी चौथी, वहां ऐसा होता है। अभी कल मेरे साथ ये हुआ था कि मैं 3 रकत पढ़ाने के बाद भी, एक साहब पीछे थे, उनसे मैंने पूछा 3 ही पढ़ाया कि 2 ही पढ़ा दिया, मुझे शक हुआ, मुनता मेरी नमाज सही थी, इसलिए कि ये भी बताता चलूं कि नमाज पढ़ने के बाद सलाम फेरने के बाद शक पैदा हो कि पता नहीं तीसरी थी कि दूसरी थी कि चौथी थी, तो नमाज सही, चूँकि वक्त गुजर गया अब कुछ करने की ज़रूरत नहीं। बाद मैंने उनसे पूछा कि दूसरी थी कि तीसरी थी, उनका नहीं 3 पढ़ी, उन्होंने कहा 3 पढ़ी तो ठीक है। फिर सोचा कि ये तो अकेला है इजारा करने वाला, कम से कम 2 नमाजी तो है, मोमिन है, लेकिन अकेला है 2 हों, तो फिर दूसरे से पूछी, यार जो हमने नमाज पढ़ी थी मगरिब की 2 ही पढ़ी, 3? उनका नहीं 3 थी, हमने कहा चलो अच्छा ठीक। वैसे अलावा इसके नमाज सही थी मेरी, क्यों? इसलिए कि मगरिब की नमाज ख़त्म करने के बाद तस्बीह पढ़ रहे थे तो शक पैदा हुआ कि 2 ही पे ख़त्म कर दिया क्या, 3 नहीं पढ़ा। अगर फर्ज किया किसी को पहली दूसरी में शक हो जाए, ये पहली थी कि दूसरी थी, या दूसरी तीसरी में शक हो जाए कि दूसरी थी कि तीसरी थी, तो ये नमाज बातिल है। अगर 3 रकती नमाज थी तब भी, 2 रकती नमाज थी तब भी, जाहिर है कि 4 रकती नमाज भी हो तब भी अगर पहली दूसरी में शक हो जाए तो नमाज बातिल है, अव्वल के 2 रकत में अगर शक पैदा हो जाए तो नमाज बातिल है, उसको फिर से पढ़े हैं। इसी तरीके से उस दिन भी हुआ था ना, 3 रकत नमाज जो पढ़ी थी, ये तो ये हो गया।
गलती से कम पढ़ लें या ज्यादा पढ़ लें, दोनों सूरतों में अगर गलती का एहसास नमाज के खात्मे के बहुत देर के बाद होता है तो दो सूरत पैदा होती, क्योंकि एहसास शक में है तब तो ये सब काम करने हैं आपको, और चूंकि खत्म हो गया और शक पैदा हुआ है तो आपको जो है कुछ नहीं करना, नमाज सही। लेकिन अगर नमाज के दरमियान फर्ज कीजिए पहला सजदा किया था, दूसरे में जा रहे हैं, शक पैदा हुआ है, तीसरी है, चौथी है, तो ये सब तदारुक जो बयान किया ये करना है। लेकिन अगर आपको शक नहीं पैदा हुआ, यकीन पैदा हुआ, जैसे कि मुझे उस दिन हुआ था कि लोग कह रहे थे कि चार रकती को हमने तीन ही पढ़ाया और मैं कह रहा था कि मैंने चार पढ़ा, क्योंकि मुझे यकीन है कि मैंने चार पढ़ा। अब ये मुझे शक में डाल लें तो भी फिर भी मैंने इनके कहने से, हालांकि वक्त गुजर चुका था, जरूरत नहीं थी, इनको रोक दिया, मैंने खुद जो है वो एक रकत नमाज एहतियातन पढ़ी। और फिर उसके बाद किसी और बरादर से बात हुई, उन्होंने कहा ये सब जो कह रहे हैं खुद ही शक में, खुद कंफ्यूजन पैदा कर दिया। बास खड़े हो गए थे, बास बैठे थे, बास खड़े थे, बास खड़े होके बैठ गए, ये सब किया उन्होंने, यानी खुद उनको शक था, यकीन किसी को नहीं था। अल खुलासा ये है कि अगर शक पैदा हो जाए ये दूसरी है कि तीसरी है कि चौथी है, तो फिर नमाज बातिल है, चूंकि पहली दूसरी में शक करोगे। लेकिन अगर शक हो गया कि तीसरी है कि चौथी है और नमाज तीन रकती है यानी मगरिब की है, तो फिर आप जो है तमाम करके नमाज को वहीं पर, क्योंकि शक है तीसरी है कि चौथी है, तो है तो ये तीसरी ही, लेकिन दो सजदे सहव करेंगे कि सहव हो गया मुझे, शायद चौथी नहीं हो, ठीक है। और अगर आपको शक हुआ चार रकती नमाज में कि तीसरी है कि चौथी है, तो आप वहां पर तमाम करें, गोया तीन रकत थी, एक रकत खड़े होकर के एहतियात नमाज एहतियात पढ़ती हूँ या पढ़ता हूँ, वाजिब कुर्बतन अल्लाह और सूरह हंद खाली पढ़ते हैं, रुकू सजदा तशहुद सलाम। अगर शक हो गया चार रकती में कि ये तीसरी थी कि चौथी थी कि पांचवी थी, तो क्या करें, ये अहम मसला है। अगर तीसरी थी तो चौथी नहीं पढ़ा, और अगर पांचवी थी तो चौथी पढ़ चुके ज्यादा हो गया, और इधर तीन ही पढ़ाते कम हो गया, तब क्या करें। तो वहां पर ये करें कि फौरन जो है एक रकत नमाज पढ़ें और एक सजदा सहव, यानी दो अदद जो सजदा होता है वो अदा करें, वो पांच की निस्बत से है और ये चार। एक दफा शक हो गया मुझे कि ये दूसरी थी कि तीसरी थी कि चौथी थी, तवज्जो करें मेरी बात पर, देख कितनी सूरतें बनती चली गईं। अब ये दूसरी तीसरी चौथी कई दफा तकरारी, तो समझिए एक ही बात को मैं दोहरा रहा हूं, ये बड़ी मुश्किल ये है कि जब एक ही लफ्ज बार बार आते समझते हैं उसी को दोहरा रहे हैं। भाई दूसरी रकत में आप शक है कि ये दूसरी रकत है कि तीसरी रकत है कि चौथी रकत है, तो क्या करें, तो नमाज बातिल नहीं है। दूसरी रकत तो है ही है, पहली और दूसरी तो शक है ही नहीं आपको, दूसरी तो है ही है, दो तो वाजिब ही है नमाज, तो दो रकत उसको समझेंगे, तशहुद सलाम फेर के खड़े होके दो रकत नमाज एहतियात पढ़ेंगे, जिसमें सूरह हंद हर रकत में पढ़ेंगे रुकू सजदा और दूसरे रकत में तशहुद और सलाम। वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन। اللهم إني أسألك بحق فاطمة وعبيها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها أن تصلي على محمد وآل محمد بار لها تجي واسطة محمد وآل محمد المعبود ونعاني كبيرة والصغيرة عفو فرما بار لها نيك أعمال کی توفيق عنایت فرما بار لها جہاں جہاں بھی محبان آل محمد ان کو حفظ امان میں رکھ روزہائے مقدس کی حفاظت فرما بار الہ ظلم کو قلع و قمع کر عدل کو قائم کر ہم سب کی حوائج شرعیہ کو برلا ہماری دلوں کی تمناؤں کو پوری کر بار الہ ہمارے دلوں کو مستقیم راہ راست پر رکھ ایمان پر باقی رکھ صراط مستقیم پر قائم و دائم رکھ ان مختصر سی عبادات کو قبول فرما بار الہ علماء کا سایہ ہمارے سروں پر محفوظ رکھ بار الہ امام کا ظہور جلد از جلد فرما اللہم تقبل من الدعاء بحق محمد و آلہ الطاہرین صلوات